न्यू ब्लॉग आप सभी का स्वागत है मेरे नए ब्लॉग में। जहाँ कबूतर कबूतर देखो हमने आज दरबा बनाया था। ये देखो हमने एक बैठने के लिए बनाया था पूरा जाली का। और ये देखो हमारे कबूतर बंद हैं और कुछ खुले हुए हैं। तो ये 4 कबूतर हमारे खुले हुए हैं, 2 कबूतर हमारे गिरने वाले हैं। आप सभी को हम दिखाएंगे अभी। ये देखो हमारे कबूतर के लिए सैकड़ा उस्ताद। और देखो 2 हमारे कबूतर पड़े हैं, वो तो बैठे हैं। आप सभी को दिखाते हैं। देखो इसी की शुरुआत में हमारा ब्लॉग खत्म होता है। बाय बाय टाटा।